ओ हाँ मेरे साथ यार एक लौंडे ने शर्त लगाई। वो कह रहा मुझे पूरी रात कहानी सुना दो। सुना दूंगा। चल तो फिर। चला। देख भाई यो लौंडा। भाई देख। हाँ भाई कहानी तो मैं तुझे सुना दूंगा, पर तुझे पूरी रात हमारे साथ उनका लगाने पड़ेंगे। ठीक है। देख भाई, एक राजा था, उसका बहुत बड़ा बाग था। तो उसमें लाखों चिड़िया होती। तो एक चिड़िया आई फुर, दूसरी चिड़िया आई फुर, तीसरी चिड़िया आई फुर। मैं रुक जा भाई, ये चिड़िया फुर फुर करता रहेगा क्यों सुनागा? लाखों चिड़िया एक करके फुर होगी।